बेटे ये फैलाएंगे ना सर, मैं आपके लिए ना एक रैप लिख के आया हूं। आप ये रैप के थ्रू गुप्त ज्ञान फैला सकते हो। मेरे लिए रैप सोनाक्षी, मेरे लिए रैप लिख के ला। बीट दो स्टार्ट स्टार्ट कर। आम का अचार, रेस्टोरेंट इन बार, गप्पा का पिंगार, बच्चे मेरे चार, क्योंकि भाई तेरा घोड़ा है उसके पास। माफियास कदे जेल कदे बेल लगे